मेरी तरफ से तमाम दोस्तों को बाअदब अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं मेरी बेटियां बहनें, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। शुक्र है परवरदिगार का, जिस हाल में भी अल्लाह पाक रखे तो हमें शुक्र और सब्र करना चाहिए। हर इलाज HM हमने चैनल बनाया है फ़ी सबीलिल्लाह सदका जारिया, और आपकी दुआएं अगर हमारे साथ रहेंगी तो ये फ़ी सबीलिल्लाह काम चलता रहेगा। अब तक हमने किसी से कोई पैसे नहीं बटोरे, ना ही आउट कंट्री के ज़रिए और ना ही दवाखाने पर बुलाकर, और व्हाट्सएप के ज़रिए भी हेल्प चल रही है। तो व्हाट्सएप नंबर आप नोट करना चाहें तो उस पर कॉल नहीं करेंगे, आप व्हाट्सएप के ज़रिए आप वॉइस करेंगे 0300 891 5542। सलाम करें और उसके बाद अपना मसला बयान करें, इंशाल्लाह रिप्ले आपको ज़रूर मिलेगा। हम रिप्ले दे रहे हैं, हमारे जो फ्रेंड जुड़े हुए हैं हमारे साथ, तो वो बताएंगे आपको कि रिप्ले उनको मिल रहा है या नहीं मिल रहा। तो दोस्तों व्हाट्सएप नंबर आप नोट कर लें 0300 891 5542। दोस्तों आज का मौजू उन दोस्तों के लिए जिनके बलगमी दमा है, फेफड़ों में बलगम जमी हुई है और सीना जाम रहता है, दिमागी नज़ला रहता है, तो उनके लिए ये बहुत बेस्ट है और बिल्कुल सादा सा सिंपल सा, ये समझ लें घरेलू इलाज है, घरेलू इलाज है। तो नुस्खा आप नोट फरमाएं। आप 7 अदद अंजीर ले लें, आप 7 अदद अंजीर लें। आप 1 गिलास पानी लेकर, अगर 2 गिलास ले लें तो और भी बेस्ट है, ज़रा और भी अच्छा ये नुस्खा तैयार हो जाएगा। 2 गिलास पानी लेकर आप ये 7 दाने अंजीर के उसमें ऐड करें और आग पर चढ़ा दें, पकने दें, खूब पकने दें। जब आप देखें 1.5 कप बाकी रह गया है तो आप उसे उतार लें। उतारने के बाद आप क्या करेंगे, इसमें दोस्तों फिल दिराज और मुलेठी, फिल दराज मुलेठी और दारचीनी, इनका बराबर वज़न में आपने पहले से ही पाउडर सफ़ूफ तैयार रखना है। फिल दराज, मुलेठी और दारचीनी, इनका पहले से ही सफ़ूफ तैयार रखना है। तो इसकी 3 से 4 चुटकी आपने उसी पानी में आपने हल कर देने, मिला दें। आप नोश फरमाएं, पिएं और अंजीर जो है वो आप खा लेंगे और इसका जो शांदा है वो आप पी लेंगे। तो ये सुबह खाली पेट करेंगे आप। मैं कहता हूँ दूसरे तीसरे दिन ही इसका रिज़ल्ट आपको मिलेगा। खांसी जो आती है वो नहीं आएगी, खांसी को भी ये रोकने में बहुत मदद करेगा। और दोस्तों जो सांस की नालियाँ बंद होती हैं उसे ये बहुत जल्द खोल देगा। जो बलगम गिरती है गले में इंशाल्लाह उसे भी ये साफ़ करेगा। बहुत अच्छे रिज़ल्ट हैं इसके, ये आप इस्तेमाल करें। सुबह खाली पेट ही बनाएं और खाली पेट ही इस्तेमाल करें और मुसलसल इसे 3 हफ्ते इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह आप हमें दुआओं में याद रखेंगे। ये टोटल दमे के लिए और खांसी के लिए, सीना जाम, जकड़न, फेफड़ों की बलगम वगैरह, आंतों पर सोजिश और बलगम है उसके लिए भी बेस्ट है, और जिगर का भरम उसके लिए भी ये बेस्ट है। तो ये दोस्तों नुस्खा बनाएं और हमें दुआओं में याद रखें। हकीम इत्तफाक हुसैन इजाज़त चाहेगा। रब रखा, जीते रहें, दुआओं में याद रखिए।